यात्रीगण कृपया ध्यान दें, गाड़ी नंबर 110115 लोकमान्य तिलक टर्मिनस से सहरसा वाया प्रयागराज चिपकी मिर्जापुर पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन सहरसा अमृत भारत एक्सप्रेस प्लेटफॉर्म नंबर 2 पर खड़ी है। कृपया ध्यान दीजिए, गाड़ी संख्या 1218 रीवा रानी कमलापति एक्सप्रेस रीवा से चलकर सतना कटनी मुड़वाड़ा सागर के रास्ते रानी कमलापति को जाने वाली अपने निर्धारित समय 19:55 पर प्लेटफॉर्म क्रमांक 1 से जाएगी। धन्यवाद। गाड़ी संख्या 12622 न्यू दिल्ली डॉक्टर MGR चेन्नई सेंट्रल तमिलनाडु सुपरफास्ट एक्सप्रेस प्लेटफॉर्म क्रमांक 3 पर खड़ी है। ट्रेन नंबर 12622 न्यू दिल्ली डॉक्टर MGR चेन्नई सेंट्रल तमिलनाडु सुपरफास्ट एक्सप्रेस इज ऑन प्लेटफॉर्म नंबर 3। Checking with me and do your job. Ferg is the name, then bullet through the chain. 20 for the watch, Prezi plain Jane. यात्रीगण कृपया ध्यान दें, हम वीरों की भूमि झांसी में एंटर कर रहे हैं। झांसी रेलवे स्टेशन पर आपका हार्दिक स्वागत है। फिर मैं तुमसे कब मिलूंगी? कल रात 10 बजे मेरी ट्रेन है, तुम आओगी ना? May I have your attention please? Train number 12321 Havra Mumbai Mail from Havra via Mughal Sarai, Mirzapur, Chowki, Manikpur to Chhatrapati Shivaji Terminal has arrived on platform number 3। हमरे गाँव में घर बार खेती बाबा करने के कोनो रोजगार बा। हाँ हमरे गाँव में घर बार खेती बाबा। गाड़ी संख्या 2265 दरभंगा से चलकर समस्तीपुर, मुजफ्फरपुर, छपरा, गोरखपुर, कानपुर सेंट्रल, नई दिल्ली तक जाए। बिहार संपर्क क्रांति सुपरफास्ट एक्सप्रेस जो प्लेटफॉर्म संख्या 8:20 पर खुले। यात्रीगण कृपया ध्यान दें, गाड़ी नंबर 12565 दरभंगा से नई दिल्ली वाया समस्तीपुर, मुजफ्फरपुर, छपरा, गोरखपुर, कानपुर सेंट्रल, बिहार संपर्क क्रांति सुपरफास्ट एक्सप्रेस प्लेटफॉर्म नंबर 1 पर खड़ी है और 8 पर। कृपया ध्यान दीजिए, कटिहार मुजफ्फरपुर के रास्ते डिब्रूगढ़ से आने वाली गोरखपुर दिल्ली के रास्ते लालगढ़ जंक्शन को जाने वाली गाड़ी संख्या 1590 प्लेटफॉर्म नंबर 3 पर आ रही है।
लखनऊ के चारबाग रेलवे स्टेशन पे आपका स्वागत है। ये एक ऐसा रेलवे स्टेशन है जहां से आप हर जगह जा सकते हैं।